गुड मॉर्निंग टू एवरीवन. दिस इज द सम व्हिच वी विल बी डूइंग टुडे इन फ्रंट ऑफ योर स्क्रीन. आई विल रीड द क्वेश्चन नाउ. अ कंपनी हैज ओपनिंग बैलेंस ऑफ रुपीज 10 लाख इन इट्स टैंजिबल असेट्स अकाउंट which is a WDV. WDV means what? WDV means written down value, that is original cost minus depreciation. फिर opening balance of the WDV they have given net block, that is gross block minus depreciation net block. WDV can also be called as net block, that is the gross block which is the original cost minus depreciation is equal to net block, that is WDV, written down value. Then we have accumulated depreciation, the opening balance net block, that is WDV is 10 lakh, and the accumulated depreciation on this asset is 6 lakh. There was an addition of fixed asset of rupees 5 lakh at the beginning of the year. They say in the beginning of the year, there was an addition. Addition means purchase of fixed asset. Fixed asset was purchased for 5 lakh at the beginning of the year. That is the first day of the year where there was no sale of fixed asset. There was no sale of fixed asset. Prepare note on tangible assets if the depreciation is charged for a year at 15% on original cost. So what we have to prepare? We have to prepare note on tangible assets. We have to prepare a note on tangible assets, and the current year depreciation what they have given is 15% on original cost. What is the depreciation? It is 15%. What is the depreciation? 15% on what? On original cost. We will be always calculating the depreciation on original cost. We'll have to calculate it on original cost for the current year. So let us prepare the note on tangible assets. So let us here prepare the insert a table where we will show gross block, depreciation and net block. So particular opening, addition, closing, opening, current year, closing, opening and close. So let us first prepare the format what we want for this. So I'll have to merge this here also. Here also. I'll show you. Just wait, see what I am doing. I'm preparing the table now. So first, what I want is particulars. And here, first, like I told you, original cost, which is known as gross block. This is the original cost of the asset. And then the second one, which we less, that is depreciation, we get the net block. Original cost, that is gross block, minus depreciation is equal to net block. So here what we will write is opening, for the opening, the beginning assets, if there is any additions, we will show here. Because there is additions, but there is no sale. Sale hota to wo bhi dikhana padta, but here there is no sale in this sum. As I have clearly told, there was no sale of fixed asset. Otherwise, deductions also we have to show. That is, we have to minus that.
we will get our closing. That is, these assets are going out of the business, but there is no sale. Here also, what we will show opening assets ka opening depreciation. Then during the year or current year depreciation. And finally, the closing depreciation. Here we want only two columns, opening and closing. So now we have tangible assets here. What they have given? What we have? We have only tangible assets. Only one they have given. They have given the total. If they have land and building, plant and machinery separately, they are given. We have to write here separately, but they have given it together, tangible assets. And what is the WDV of the tangible assets? What do you mean by WDV? WDV means original cost, that is gross block minus depreciation. You get the WDV. Original cost, which is also called as gross block minus depreciation, you get the net block. Net block means WDV. So how much is the opening balance of the tangible assets? So they have given the opening balance, that is, they have given the opening balance, but what figure? WDV. WDV means what? What is WDV? Original cost minus depreciation. WDV ka full form is written down value. And what does WDV means? Original cost minus depreciation. It is the written down value opening balance. So that we know WDV opening idhar hai 10 lakh. WDV opening they have given, a company has opening balance of 10 lakh in its tangible asset account. Tangible asset ke bare mein diya hai and uska WDV they have given. WDV is what? Original cost minus depreciation. Original cost means gross block minus depreciation is net block. WDV is 10 lakh. Opening is 10 lakh. Then they say accumulated depreciation was 6 lakh. Means ye jo 10 lakh ka net block hai, WDV hai, uska wohi asset ka, wo tangible assets ka accumulated depreciation hai 6 lakh. Means kitna value reduction hua hai? जो असेट का WDV 10 लाख है उसका जमा हुआ डेप्रिसिएशन इज 6 लाख मींस द असेट हुज WDV इज 10 लाख WDV में वी हैव डिडक्टेड द डेप्रिसिएशन एंड दैट डिडक्टेड डेप्रिसिएशन इज 6 लाख 10 लाख में ये जो WDV इसमें डेप्रिसिएशन माइनस हुआ है तो माइनस होने के बाद जो हमारा accumulated depreciation है जो उसमें depreciation जमा हुआ है accumulate हुआ है that is 6 lakh that is 6 lakh can anyone tell me then what will be the original cost of that tangible asset if the net block is 10 lakh and depreciation is 6 lakh can anyone tell me what will be the original cost that is the gross block of that asset jiska abhi depreciation minus karke net block hua hai 10 lakh can anyone tell me uska original cost that is gross block opening kitna rahega how much will be the cost of the asset yes correct it will be 16 lakh मतलब 16 लाख उसका कॉस्ट था 16 लाख उसका कॉस्ट था जिसमें से क्या हुआ जिसमें से 6 लाख लेट मी जस्ट एडजस्ट द कॉलम हियर आई विल एडजस्ट इट वन मिनट Here also space is there.
यस नाउ वी कम हियर सी क्या बोला है WDV मीन्स व्हाट WDV मीन्स ओरिजिनल कॉस्ट माइनस डिप्रिसिएशन वो असेट का W टैंजिबल असेट का WDV मीन्स डिप्रिसिएशन माइनस करके वैल्यू इज 10 लाख एंड उसका डिप्रिसिएशन 6 लाख है तो वो कितने का उसका कॉस्ट क्या रहेगा उसका ओरिजिनल कॉस्ट क्या रहेगा 10 लाख डिप्रिसिएशन माइनस करके वैल्यू है तो ऐड करेंगे तो असेट का करंट वैल्यू द राइट नाउ वैल्यू इज 10 लाख ओके एंड उसमें 6 लाख का डिप्रिसिएशन माइनस हो गया है तो हाउ मच इज द ओरिजिनल कॉस्ट ऐड करके मिलेगा दैट इज 16 लाख 10 लाख माइनस करके डेप्रिसिएशन तो उसमें डेप्रिसिएशन ऐड करेंगे तो वो चीज कितने का था द असेट व्हाट वाज द वैल्यू ऑफ द असेट इट वाज 16 लाख सो दिस वी हैव गॉट नाउ देयर इज अ एडिशन दे से देयर इज अ एडिशन ऑफ 5 लाख देयर वाज अ एडिशन ऑफ फिक्स्ड असेट ऑफ 5 लाख एट द बिगिनिंग ऑफ द ईयर बिगिनिंग ऑफ द ईयर में दैट स्टार्टिंग डे ऑफ द ईयर हमने क्या किया इस साल में करंट ईयर में वी हैव डन अ एडिशन टू द फिक्स्ड एसेट मींस वी हैव बॉट अ न्यू फिक्स्ड एसेट ऑफ 5 लाख एंड हमारे पास दिस इज द ओरिजिनल कॉस्ट ग्रॉस ब्लॉक यहाँ पे तुम लोग के अंडरस्टैंडिंग के लिए दिस व्हाट डज दिस मींस ग्रॉस ब्लॉक मींस ओरिजिनल कॉस्ट And net block means bracket में WDV. This is for your understanding. I have written here. तो हम in the year what had happened? There was an addition of fixed asset for 5 lakh. Now हमें ये भी find out करना है. तो current year depreciation निकालते हैं. क्या रहेगा? And they have told let us find out the depreciation. For current year. So, current year, 1 minute. Current year. So, यहाँ पे they have told depreciation कैसे charge करना है 15% on original cost. तो original cost means gross block पे depreciation calculate करना है So, हमारे पास बिग लास्ट ईयर से दैट इज फ्रॉम द बिगनिंग हमारे पास 16 लाख का असेट है जिसपे 15% डेप्रिसिएशन निकालेंगे दिस इज देयर फ्रॉम द बिगनिंग टू द एंड सो 12/12 फुल 1 ईयर का डेप्रिसिएशन है हाउ मच इज दिस कमिंग गिव मी द आंसर 16 लाख का 15% how much is it coming 2,40,000 then हमारे पास additions भी है current year depreciation काम कर रहे हैं ना so addition है 5 lakh ये इस पे भी there will be depreciation of 15% now tell me ये भी हमने beginning of the year में खरीदा in between नहीं है date is beginning बिगनिंग मतलब ये भी फुल 1 ईयर का डेप्रिसिएशन आ जाएगा 12/12 सो हाउ मच इज दिस कमिंग 5 लाख इनटू 15% वी आर गेटिंग फॉर 1 ईयर 75,000 नाउ ऐड बोथ ऑफ देम कितना हमारा करंट ईयर डेप्रिसिएशन रहेगा आफ्टर एडिंग हाउ मच विल बी द करंट ईयर डेप्रिसिएशन 3,15,000 so during the year depreciation is 3,15,000 now tell me closing kya rahega iska what is closing opening means end mein hamara gross block kya hai original cost ka closing kya hai gross block ka closing kya hai opening mein hamare paas 16 लाख का टैंजिबल एसेट था एंड देयर वाज अ एडिशन ऑफ 5 लाख सो 16 प्लस 5 लाख हाउ मच इट विल बी
21 lakh. 16 plus 5 lakh will be 21 lakh. Samjha how we got this? 16. अगर यहाँ पे कोई डिडक्शन होता तो वो हमें माइनस करना पड़ता, बट देर इज नो सेल. सो 16 लाख प्लस 5 लाख विच इज इक्वल टू 21 लाख इज द ओरिजिनल कॉस्ट ऑफ द टैंजिबल एसेट्स. 16 लाख का वी हैव 16 लाख विच वॉज देयर फ्रॉम द लास्ट ईयर ओरिजिनल कॉस्ट ऑफ दैट एसेट. देन एडिशन इज देयर 5 लाख. तो टोटल इज 21 लाख. सेम वे ये भी बताओ, यहाँ पे भी अगर सेल हुआ होता कोई असेट तो वो असेट का डिप्रिसिएशन को माइनस करते हम. बट यहाँ पे 6 लाख इज देयर एंड ड्यूरिंग द ईयर 3 लाख 15. तो ऐड करो, हाउ मच इज द क्लोजिंग? 9 लाख 15 थाउजेंड. नाउ व्हाट वी वांट? वी वांट द नेट. व्हाट डू वी वांट? नाउ वी वांट नेट ब्लॉक क्लोजिंग. वो कैसे फाइंड आउट करेंगे? Here I will tell you the formula. देखो, what is the closing net block? कैसे निकालेंगे? Closing net block will be closing gross block. That is closing जो हमारे पास gross block है. I hope this is clear. Closing gross block minus closing depreciation is equal to our closing net block. So what is the closing gross block? मतलब हमारे पास 21 लाख का original cost है, इसमें closing depreciation कितना, sorry closing depreciation is 9 लाख 15,000. How much is the closing net block? Closing net block minus करके रहेगा 11 लाख 85,000. So यहाँ पे आएगा 11 लाख 85,000. Same way, how to find out the closing that we have already found out? अगर नहीं दिया तो वो कैसे find out करना है? Opening नेट ब्लॉक, ओपनिंग नेट ब्लॉक कैसे फाइंड करना है? ओपनिंग नेट ब्लॉक इज इक्वल टू, सॉरी ओपनिंग नेट ब्लॉक इज ओपनिंग ग्रॉस ब्लॉक माइनस ओपनिंग डेप्रिसिएशन व्हिच इज हियर इन दिस क्वेश्चन. हमारा ओपनिंग कितना है यहाँ पे? तो एक्चुअली इन द क्वेश्चन दे हैव ऑलरेडी गिवन द ओपनिंग नेट ब्लॉक. ये तो ऑलरेडी 10 लाख डेप्रिसिएशन माइनस करके WDV है, ऑलरेडी इट इज गिवन. जस्ट क्रॉस चेक करने के लिए 16 लाख माइनस ओपनिंग डेप्रिसिएशन कितना? 6 लाख. 6 लाख तो माइनस करेंगे तो वी गेट 10 लाख. ये क्वेश्चन में तो इन द बिगनिंग ओनली they are given this opening balance of net block was already given in the question. With this ये पूरा हमने सब find out किया and this sum is done. Now let us do this sum in front of your screen. Presented below is an extract of secured and unsecured loans of Superstar Limited. So हमें extract दिया है. Extract means just a part हमें दिया है of secured and unsecured loans. Secured and unsecured loan का part दिया है of a company whose name is Superstar Limited. Okay, so what we will do, we will just यहाँ पे we will find out the what information is given. Secured loan में we have term loan from bank others, term loan from bank and others. ऐसे करके
अमाउंट इज गिवन सिक्योर्ड लोन में, एंड अनसिक्योर्ड लोन में हमारे पास शॉर्ट टर्म लोन्स है बैंक से, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स है. देर आर टू टाइप ऑफ लोन्स गिवन इन द क्वेश्चन. सिक्योर लोन में वी हैव टर्म लोन्स विच इज फ्रॉम बैंक एंड विच इज फ्रॉम अदर्स नाउ, एंड अनसिक्योर सिक्योर्ड में बैंक से लोन लिया है टर्म लोन एंड अदर सोर्सेस. एंड अनसिक्योर्ड लोन में देर इज शॉर्ट टर्म लोन्स फ्रॉम बैंक, ओके, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स फ्रॉम बैंक, शॉर्ट टर्म लोन फ्रॉम बैंक. नाउ अदर इंफॉर्मेशन इज, अदर इंफॉर्मेशन सेज दैट द करंट मैच्योरिटीज, द करंट मैच्योरिटीज हियर, वन मिनट, दिस आई विल हैव टू, हाँ, तो हियर दे से करंट मैच्योरिटीज is what current maturities of long term loan from bank is 30,000 and current maturities of long term loan from other parties is 15,376. So here they say जो ये long term loan है ना हमारे पास term loan, इसमें जो हमने bank से लिया है इसका current maturities मतलब current में जो due है वो in the long term loan from bank is 30,000 and current maturities from other parties, जो हमने दो लोगों से टर्म लोन लिया है, लाइबिलिटी है, वी हैव टेकन द टर्म लोन फ्रॉम बैंक जो कि ड्यू है, दैट इज पेबल है इन द करंट पीरियड, इट इज 30,000. बैंक से लोन लिया 2,95,002 रुपीज का, एंड उसमें करंट मैच्योरिटीज करंटली वी विल हैव टू पे 30,000 द करंट पीरियड, करंट ईयर. एंड उसके बाद अदर्स, अदर से जो अदर पार्टी से जो लोन लिया है, टर्म लोन लिया है, द करंट मैच्योरिटीज ऑफ द लॉन्ग टर्म लोन फ्रॉम अदर पार्टीज इज 15,376. इट इज फ्रॉम अदर पार्टी से कितना है, 312,112. उसमें हाउ मच इज द करंट मैच्योरिटीज, इट इज 15,376. दे से देर वॉज नो इंटरेस्ट एक्रूड और ड्यू एज एट द एंड ऑफ द ईयर, देर इज नो इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग, इंटरेस्ट को इग्नोर करना है. और वी हैव टू प्रिपेयर अप्रोप्रिएट नोट्स टू अकाउंट कंप्लाइंग विद द रिक्वायरमेंट ऑफ द लॉ ऑन द बेसिस ऑफ द अवेलेबल इंफॉर्मेशन, ऑन द बेसिस ऑफ द available information. So what we have to prepare, we have to prepare the appropriate notes to account. So here what we will do, what is the name of the, we have to prepare the extract. So isme extract banana hai lekin complete information nahi diya, but we know the name, balance sheet of what is the name, Superstar Limited. Superstar Limited as on 31st March 2012. This is given in the question. 31st March 2012 का information है, that is given. So now जब बताओ यहाँ पे देर इज लॉन्ग टर्म लोन, लॉन्ग टर्म लोन मतलब ये कहाँ पे आता है लॉन्ग टर्म लोन, इट कम्स इन द नॉन करंट लाइबिलिटीज, इट कम्स इन द नॉन करंट लाइबिलिटीज, नॉन करंट लाइबिलिटीज में आता है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, लॉन्ग टर्म बोरोइंग, सॉरी नॉन करंट लाइबिलिटीज में वी हैव लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, सो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में वी हैव फ्रॉम टू पीपल, वी हैव फ्रॉम टू, दैट इज लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स कितना है उसके लिए लेट अस गो टू द नोट्स टू अकाउंट.
notes to account. यहाँ पे तो फिगर वी विल फाइंड राइट द फाइनल फिगर. सो नोट्स टू अकाउंट वी हैव लॉन्ग टर्म बोरोइंग. नोट नंबर वन दैट इज लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स. लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स वी हैव फ्रॉम बैंक. वॉट इज द अमाउंट, कितना बोरोइंग है, 2,95,000. लेकिन इसमें से 2,95,000 टू रुपीस में, 2,95,000 टू रुपीस में हाउ मच इज द करंट ईयर बोरोइंग, करंट ईयर मैच्योरिटी कितना है, वो माइनस कर देंगे क्योंकि वो तो ये साल में मैच्योर हो जाएगा, वो हमें इस साल में पे करना है, दैट वी विल रिमूव फ्रॉम हियर. समझ में आए. इन द लॉन्ग टर्म बोरोइंग जो करंट मैच्योरिटीज है वो हम माइनस कर देंगे. सो माइनस करो, हाउ मच यू विल गेट, 2,65,002 रुपीस हमें मिलेगा. एंड अदर्स ऑल्सो इज दैट, अदर्स इज 3,12,112. इसमें कितना करंट मैच्योरिटी है, 15,376 करंट मैच्योरिटी है, 15,376. सो हाउ मच विल द अमाउंट बी, 3,12,112 माइनस 15,375, तो हमें मिलता है 2,96,737. इज इट करेक्ट, 737, 2,96,737. तो ये दोनों को ऐड करो, हाउ मच यू आर गेटिंग लॉन्ग टर्म बोरोइंग, ऐड बोथ ऑफ देम, 236,737 प्लस 265,002, वी आर गेटिंग 5,61,731. मिनट, लेट मी अगेन डू दिस. इज इट कमिंग, 3,12,112 माइनस, ओके दिस इज 6, आई हैव रिटन 5, तो ये कितना रहेगा, ये 36 रहेगा, बिकॉज यहाँ पे इट इज 15,376 एंड मैंने 375 लिखा था, आई एम सॉरी, नाउ आई हैव करेक्टेड इट, 376 है, मैंने 375 लिखा था, इसलिए मुझे एक डिजिट ज्यादा मिल रहा था. नाउ व्हाट विल बी द टोटल, 5,61,738. तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स का अमाउंट कितना मिला, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स का अमाउंट मिला 5,61,738. दिस वी हैव गॉट. नाउ इसके बाद होता है करंट लाइबिलिटीज, करंट लाइबिलिटीज ये हमें मिला. करंट लाइबिलिटीज में अगेन ए इज शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स. शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स कुछ है यहाँ पे, सी देर इज शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स फ्रॉम बैंक, देर इज शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स फ्रॉम बैंक. सो इफ यू वॉन्ट यू कैन शो इन द ब्रैकेट शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स फ्रॉम बैंक, बिकॉज एक चीज के लिए नोट बनाने का जरूरत नहीं है, जस्ट यू कैन शो इन द ब्रैकेट दिस वन. Banks, we can show here also, but then हम लोग को ये थोड़ा दूर लेना पड़ेगा. So ये भी, how much is short term borrowing from bank, 36,112, and एक और चीज that is known as other current liabilities. इसमें हम लोग क्या बताएंगे, लेट अस गो टू द नोट्स एंड आई विल शो दैट. सेकेंड नोट, अदर करंट लाइबिलिटीज, यहाँ पे हम शॉर्ट जो मैच्योरिटीज है ना,
वी विल शो द मैच्योरिटीज या जो हमने ऊपर से माइनस किया है दैट ऑल्सो वी हैव नॉट पेड येट. सी इट इज ड्यू करंट मैच्योरिटीज ऑफ लॉन्ग टर्म लोन फ्रॉम बैंक एंड फ्रॉम अदर पार्टीज दिस टू अमाउंट वी हैव नॉट पेड येट बट ये करंट ईयर में पे करने वाले तो वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में नहीं दिखा सकते बिकॉज हम इसको करंट ईयर में पे करने वाले तो दैट मैच्योरिटीज वी विल शो हियर. We will show it here, current maturities, from long term debt or long term borrowings, which is it? Bank se kitna hai? बैंक से है 30,000 और अदर से कितना है अदर पार्टी से इट इज 15,376 अगेन आई ब्रॉट 15,376 दोनों का टोटल कितना होता है 45,376 सो यहाँ पे वी विल राइट 45,376 So this much only we had to do. But if you want, you can take the total and write. So what is the total? Add all the three of them. Iska total karo. So how much you will get? 6,43,226. This is the total. And this sum is also done. So now let us do the next sum in front of your screen. From the following information, prepare the relevant notes to account. So what is given in the information? From the following information, what information is given? Bills discounted but not yet matured. मतलब बिल्स डिस्काउंटेड है बट अभी तक उसका ड्यू डेट नहीं आया एंड ड्यू डेट में कुछ भी हो सकता है या तो हमें वो बिल से सी व्हेन द बिल इज डिस्काउंटेड विद द बैंक ऑन द ड्यू डेट वी डोंट नो वेदर द मनी विल वेदर द मनी जो है वो ड्रॉई पे करेगा ड्रॉअर को आई मीन अभी तो हमने ये बिल को डिस्काउंट किया है तो ये बिल अभी जो ड्रॉई है यू नो यू हैव डन बिल्स ऑफ एक्सचेंज सो बिल्स ऑफ एक्सचेंज में ड्रॉअर इज द पर्सन हु ड्रॉस द बिल एंड ड्रॉई इज द वन हु एक्सेप्ट्स द बिल ऑन द ड्यू डेट ड्रॉई हैज टू पे मनी टू द ड्रॉअर बट इन अ स्पेशल सर्कमस्टेंस इन अ स्पेशल सिचुएशन व्हेन द ड्रॉअर इज इन अर्जेंट नीड ऑफ मनी देन ही अप्रोचेस द बैंक एंड ही डिस्काउंट्स द बिल विद द बैंक नाउ द बिल इज डिस्काउंटेड अब ड्यू डेट में अगर ड्रॉई ने पैसा बैंक को नहीं पे किया तो बैंक ड्रॉई को नहीं जानता बैंक विल कम टू द ड्रॉअर एंड देन ड्रॉअर हैव टू पे द मनी इफ द ड्रॉई डिफॉल्ट देन ड्रॉअर हैज टू पे दैट मनी टू द बैंक सो दिस इज दैट सिचुएशन बिल्स डिस्काउंटेड बट नॉट येट मैच्योर्ड मतलब हमने बैंक से पैसा डिस्काउंट करके ले लिया है मेरे पास आई हैव सर्टन बिल्स ऑफ एक्सचेंज साइंड बाय द ड्रॉईज बट आई वॉन्ट द मनी राइट नाउ सो आई विल अप्रोच द बैंक Bank will give me money on behalf of those bills. Now, iska due date abhi tak nahi aaya hai, year end aa chuka hai. So, year end mein aise bills jo abhi bhi matured nahi hue, but we have discounted these bills with the bank. These bills have not yet matured. Matlab iska due date abhi tak nahi aaya hai. Maturity kab hoti hai? Due date mein. But due date is the date when the money of the bill is to be paid ya payable, receivable, whatever it is. But yahan pe क्या हुआ है बैंक अभी ये बिल का क्या होगा ड्रॉई विल पे और नॉट पे वी आर नॉट श्योर तो दिस
bill discounted with the bank but not yet matured is considered as a contingent liability, क्योंकि drawer को पैसा pay करना पड़ सकता है, he may pay or he may not pay, depends on the drawee's situation. Drawee अगर pay कर देगा so no problem, अगर नहीं pay करता तो bank will get the money from the drawer only. So this type of liabilities are known as contingent liability. So हमें यहाँ पे ने तो यहाँ पे what we will do, यहाँ पे इसको लिखेंगे notes to account and इसमें we will write what are we preparing, we are preparing the note for contingent liability. ये हमारे balance sheet में किधर भी नहीं आता but हम note करके बताते हैं contingent liabilities. This is shown separately, contingent liabilities and commitments ये वाले नोट में बताएंगे and the bracket में to the extent not provided for, जो provide नहीं किया, जो pay नहीं किया, जिसका provision नहीं है. So let us see, इसमें सबसे पहले तो what will come, इसमें सबसे पहले तो this is a contingent liability. So ये contingent liability लिख लेते सबसे पहले, let us write about the contingent liability. तो कौन सा contingent liability, अभी जस्ट हमने read किया, this is a contingent liability, bills discounted with the bank but not yet matured. कितना amount है, in lakh cities 5 lakhs. So it is 5 lakhs here. See, bills discounted but not yet matured is 5 lakhs. This I have explained why it is a contingent liability. If a drawee defaults, then bank does not know the drawee. Bank will get the money from the drawer only who has discounted this bill with them. Drawer, you know this, you have done this bills of exchange chapter in your 12th standard. You know who is a drawer. Drawer is the one who draws the bill, who should receive the money of the bill in the future. And drawee is the one who accepts the bill and he has to pay the money of the bill in the future. Now, if the drawer is in urgent need of money, but drawee will give the money only on the due date, so he may approach the bank and this bank will not give the money, full money of the bill. It will take some discount and give the remaining amount. Now on the due date, there may be two situations. Ya to drawee pay karega, ya to nahi pay karega. Agar nahi pay karta hai, to bank drawee ko nahi janta, wo drawer se hi paisa lega. So this is a contingent liability. Due date में पैसा पे करना भी पड़ सकता है, नहीं भी पड़ सकता है. Contingent liability is a uncertain liability which may arise or may not arise. Is it clear? Now let us see what second point, what is given. 300 lakh shares of X Limited of rupees 10 each, rupees 8 paid up held as investment. So we have invested in shares of 300 lakhs shares of X Limited. तो हमने ये कंपनी ने इन्वेस्टमेंट किया है इन X Limited, जिसमें उसने X Limited का 300 lakh shares खरीदा है 10 रुपीस का. बट अभी तक X Limited ने सिर्फ 8 रुपीस ही कॉल्ड अप किया है. तो मतलब बताओ, ये जो बाकी का 2 रुपीस है, शेयर इज ऑफ 10 रुपीस बट द पेड अप वैल्यू इज ओनली 8, तो कंपनी ने सिर्फ 8 रुपीस का ही पेमेंट किया है. तो कितना पे करना अभी भी बाकी है, कैन एनीवन टेल मी? 10 रुपीस का शेयर है, 8 रुपीस ही पे किया है, मींस 2 रुपीस अभी भी पे करना बाकी है. 2 रुपीस, तो ये अनकॉल्ड अमाउंट ऑन इन्वेस्टमेंट, ये जब भी
कंपनी दैट इज एक्स लिमिटेड डिमांड करेगा, वो ये साल में भी कर सकता है, नेक्स्ट ईयर में भी कर सकता है, जब तक कंपनी का लाइफ टाइम है कभी भी ये 2 रुपीज कॉल्ड अप कर सकता है। सो जब तक पैसा नहीं कॉल किया, इट इज अ कंटिजेंट लाइबिलिटी एंड इट इज अ कमिटमेंट ऑफ दिस कंपनी दैट अगर कॉल किया एक्स लिमिटेड ने, सो इट इज देयर कमिटमेंट टू पे दैट मनी टू देम, दे आर कमिटेड, दे हैव टू पे, नहीं तो जो इतना पैसा पे किया है वो भी डेंजर में आ जाएगा। सी इफ यू डू नॉट पे द रिमेनिंग मनी, इफ इट इज अ कॉल सीन एरियर दैट इज आउटस्टैंडिंग अमाउंट ऑन द शेयर्स, देन कंपनी जिसका आपने शेयर मनी पे नहीं किया, इट कैन कैंसल योर शेयर्स, इट कैन फोरफीट योर शेयर्स। और अगर कंपनी ने वो आपके शेयर्स को फोरफीट किया तो जो 8 रुपया आपने पे किया है वो भी आपको वापस नहीं मिलेगा। मीन्स 2 रुपीज नहीं पे करने के रीजन के वजह से यू कैनॉट गिव अप योर 8 रुपीज, बिकॉज दिस इज द सिचुएशन। इफ यू डू नॉट पे द कॉल मनी When the company demands कि they want the remaining amount 2 rupees, कभी भी company 2 rupees call करेगी तो आपको वो 2 rupees pay करना ही पड़ेगा। अगर नहीं pay किया तो जो 8 rupees आपने already pay किया है वो भी danger में आ सकता है, because if the shares are forfeited, this 8 rupees also you will not get back। तो ये कमिटमेंट है कि कंपनी को करना पड़ेगा, दिस इज ऑल्सो टाइप ऑफ कंटिजेंट लाइबिलिटी। मीन्स कंपनी कॉल कर सकती है पैसा या नहीं कर सकती, अगर किया 2 रुपीज, अगर कॉल किया तो वी विल हैव टू पे, नहीं किया तो वी विल नॉट हैव टू पे, बट इट्स अ कमिटमेंट ऑन योर पार्ट। सो यहाँ पे जो दूसरा है दैट इज दिस हियर, इसको 1 एंड दिस इज 2, व्हाट इज इट, कमिटमेंट्स। तो यहाँ पे कंटिंजेंट लाइबिलिटी एंड कमिटमेंट्स में वी विल राइट कितना अनकॉल्ड लाइबिलिटी है, कितना कॉल नहीं किया अभी तक कंपनी ने, अनकॉल्ड लाइबिलिटी ऑन पार्टली पेड इन्वेस्टमेंट या पार्टली पेड शेयर्स। इन्वेस्टमेंट जो हम हेल्ड करते हैं जिस वो अगर पार्टली पेड अप है तो जो हमने अनकॉल्ड पोर्शन है, व्हेनेवर द कंपनी विल डिमांड वी विल हैव टू पे, गेटिंग माय पॉइंट। कभी भी ये 2 रुपया एक्स लिमिटेड जिसमें जिसके कंपनी का शेयर्स पे आपने इन्वेस्टमेंट किया है वो जब भी कॉल करेगी यू विल हैव टू पे, व्हेनेवर इट विल डिमांड यू विल हैव टू पे। 300 लाख्स में, 300 लाख्स ऑफ शेयर्स में यू विल हैव टू पे हाउ मच, यू विल हैव टू पे 2 रुपीज, सो हाउ मच इट बिकम्स, इट बिकम 600 लाख्स। तो मैं यहाँ पे भी ऐसे लिख लेती हूँ 600 लाख्स, और यहाँ पे चाहिए तो आई विल राइट 5 लाख्स, बिकॉज इन द क्वेश्चन दे हैव गिवन दैट वे ओनली, इन लाख्स और सिर्फ 5 दिया है। यहाँ पे भी दे से 300 लाख्स बोला है, उन्होंने जीरोस नहीं लिखा, 5 जीरोस लिखेंगे तो ऐसा नहीं लिख के अमाउंट में भी लिख सकते, 600 + 5 जीरोस 600 लाख्स हो जाते हैं, बट दे हैव यूज द यूज डायरेक्टली लाख्स, सो मैंने भी सोचा लेट मी ऑल्सो डू इन द सेम वे, दिस इज वॉट यू से, दिस इज कमिटमेंट, कंटिजेंट लाइबिलिटी एंड कमिटमेंट, 2 रुपीज पे करना बाकी है। नाउ लेट अस गो टू द लास्ट पॉइंट, 6 लाख 14% डिबेंचर्स ऑफ ₹100 ईच, ₹80 पेड अप एज हेल्ड एज इन्वेस्टमेंट। दिस इज ऑल्सो द सेम सिचुएशन, हमने 6 लाख डिबेंचर्स, 14% डिबेंचर्स ₹100 का खरीदा है, परचेस किया है एज इन्वेस्टमेंट, बट ओनली ₹80 इज पेड अप। मीन्स कितना अभी भी पे करना बाकी है, कैन एनी वन टेल मी, 100 रुपीज का डिबेंचर है बट ओनली 80 इज पेड अप, 100 रुपीज का डिबेंचर है बट वी हैव हेल्ड इट एज इन्वेस्टमेंट, वी आर हैविंग दिस 6 लाख का 100 रुपीज का डिबेंचर्स बट ओनली 80 रुपीज इज पेड अप, सो हाउ मच इज अनकॉल्ड अन नॉट पेड, इट इज 100 - 80 दैट इज 20 रुपीज। So, ये 20 जब भी कॉल करेंगे तब हमें पे करना पड़ेगा, सो दिस इज अनकॉल्ड लाइबिलिटी
on partly paid debentures held as investment. So, how much is the amount? कितना है? 6 lakhs है. And उसमें कितना पे करना बाकी है? 20 rupees. Rupees 20. Here it was rupees 2. So how much it is coming? How much it is coming? Multiply करो 6 lakh into 20. 6 into 20. How much it is coming? 120 lakhs. This is the amount. So total contingent liability and कितना होता है contingent liability and commitment total कितना होता है? Add the total. कितना total होता है? Add करो 5 plus 600 प्लस 120. इट्स ओके इफ यू डू नॉट डू द टोटल ऑल्सो इट्स ओके. पूरा टोटल करेंगे तो कितना होता है? 600 प्लस 120 इज 720 एंड 725 lakhs. पूरा ऐड करेंगे तो 725 lakhs. दिस इज द टोटल. बट इफ If you do not do the total also, it is okay. Just for our understanding, it is 725 lakhs. And with this, this sum is also done. Thank you very much, everyone.